हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बात करने वाली हूँ कि इस बदलते हुए मौसम के बच्चों को कैसे संभालना है, कैसे बच्चों को सर्दी खांसी ज़ुकाम होने से आप बचा सकते हैं। वेरी सिंपल इफ़ेक्टिव होम रेमेडी आप भी आपके बच्चों पे ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि मैं मेरे बच्चों को यही होम रेमेडी देती हूँ। जब भी मेरे को लाइक डाउट आता है कि बच्चों को सर्दी खांसी ज़ुकाम पकड़ने वाला है, तो मैं तुरंत एक कंटिन्यूसली 3 डेज़ के लिए ये होम रेमेडी ट्राई करती हूँ। और वो जो भी कोल्ड कफ या खांसी होने का चांसेस बढ़ जाता है, वो धीरे धीरे कम हो ही जाता है। और यकीन मानिए दोस्तों, आप भी ऐसे ट्राई करेंगे ये होम रेमेडी, आप आपके बच्चे को जो भी मेडिसिन देते हैं सर्दी खांसी ज़ुकाम का, वो भी आप बंद कर देंगे अगर आप ये घरेलू नुस्खा ट्राई करेंगे तो चलिए मैं आप सभी से इसी टॉपिक के बारे में आज बात करने वाली हूँ। तो चलिए हमारे वीडियो को फटाफट से शुरू कर ही देते हैं। ये एक आयुर्वेदिक पत्तों को सुना है, ये एक आयुर्वेदिक बहुत ही पुराने ज़माने से भी इस्तेमाल करते आए हैं, लेकिन बहुत कुछ लोगों को इसके बारे में पता नहीं है। इसका नाम है मैं आपको पहले ये बता देती हूँ ये घरेलू नुस्खा क्या है। ये घरेलू नुस्खा सिंपल सा एक दो पौधे है, जो आपको 3 से 4 पत्ते लेने हैं इसके, और आपका जो जूस रेडी करने होता है घरेलू नुस्खे का, वो फॉलो करना होता है, जो सर्दी खांसी ज़ुकाम को कम करने वाली नुस्खा है। ये एक का नाम है अजवाइन का पत्ता और दूसरा है तुलसी का पत्ता। अगर ये दो पत्ता आपके घर में है तो बहुत ही फ़ायदेमंद का चीज़ है, बहुत ही फ़ायदेमंद बच्चे को करता है, बच्चे का हेल्थ को भी क्योर करने में बहुत हेल्प करता है। जो भी हेल्थ प्रॉब्लम से 1 साल के बच्चों को या 2 साल के बच्चों को ये बहुत अच्छा काम कर ही देता है हेल्थ के हिसाब से। तो बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता नहीं है, अगर पता है तो बहुत ही अच्छा। अगर आप कुछ ऐसा रेमेडीज़ यूज़ कर रहे हैं ऑलरेडी आपके बच्चे को, तो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ये दूसरे पेरेंट्स को भी हेल्प कर ही देगा और मेरे को भी हेल्प करेगा। और मेरे को इसके बारे में मेरे फ्रेंड की मदर ने शेयर की थी, और मैं जब से ये घरेलू नुस्खा जब भी मैं मेरे बच्चे को देती हूँ या मैं खुद मेरे ऊपर भी ट्राई कर रही हूँ, ये बड़ों पे भी बहुत ही असरदार करता है, बहुत ही अच्छा होम रेमेडी है ये दोस्तों। तो अगर आपके घर में ये दो पौधे नहीं है तो तुरंत लाके रख लीजिएगा, कहीं से भी पूछ लेके लाके रख लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही फायदेमंद का पौधे है। हेल्थ के हिसाब से एक आयुर्वेदिक मेडिसिन माना जाता है और इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। देखिए, मैं अगर इसका बेनिफिट के बारे में बात करूँ, इसमें विटामिन के, ए और सी से भरपूर होता है। इसके अलावा ये बच्चों को जो भी कोल्ड कफ या सर्दी का प्रॉब्लम्स रहता है, अगर ये बच्चों को देने से, पिलाने से, इसका जूस जो रहता है उसको पिलाने से बच्चे का जो भी सर्दी खांसी ज़ुकाम या बलगम जैसी चीज़ जो जम गया रहता है बच्चों की छाती के अंदर, वो भी पिघलने में बहुत ही मदद करता है ये अजवाइन का पत्ता और तुलसी का पत्ता का जूस। और अगर बच्चों में डाइजेशन प्रॉब्लम्स हो रहा हो, या छोटे बच्चों में लाइक 1 से 6 महीने से 1 साल के अंदर के बच्चों को अगर कॉलिक का प्रॉब्लम्स हो रहा हो, तो भी ये काम कर ही जाता है। और रेकमेंड करूँगी ये जो घरेलू नुस्खा है, आप 6 महीने के ऊपर के बच्चे को ही दीजिएगा। 1 महीने से लेके 6 महीने के अंदर कुछ भी नहीं देना है। अगर सर्दी खांसी हुआ है तो प्लीज़ डॉक्टर के पास कंसल्ट कर लीजिएगा, और जो मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेंगे आपको वही देना पड़ेगा, क्योंकि बहुत ही छोटे बच्चे हैं, कुछ भी ट्राई करने बिल्कुल भी मत जाएंगे। एक्चुअली वो रिकमेंडेड भी नहीं है। जो भी ये रेमेडी मैं शेयर करने वाली हूँ वो 6 महीने से ऊपर के बच्चे का है, तो
उन उन बच्चों के लिए दे सकते हैं, बेफिक्री से दे सकते हैं और बहुत ही अच्छा असरदार काम करेगा और देना भी चाहिए, क्योंकि अभी मौसम तो बदलने वाला है, बदल भी चुका है। इधर तो कभी कभार बारिश भी हो रहा है, इधर उधर बारिश भी सुबह रात हो ही रहा है और बहुत ठंड भी चालू हो चुका है। तो इससे बच्चों को ही जल्दी से जल्दी सर्दी ज़ुकाम या बीमार पड़ने का चांसेस बढ़ जाता है। तो इस टाइम में ही आपको रिएक्ट करना पड़ेगा। कुछ अल्टरनेटिव्स हमेशा आपके घर में रख लीजिएगा, क्योंकि ठंड के मौसम में बच्चों को एलर्जी से भी हो जाता है। आप चाहे कितना भी बच्चों को सेव करने या सेव गार्ड करने की कोशिश करेंगे, फिर भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी से, या बच्चे खेलते कूदते हैं दूसरे बच्चों के साथ, तो उसी से भी वायरल इन्फेक्शंस या इन्फेक्शंस के वजह से भी सर्दी ज़ुकाम या बीमार पड़ने का चांसेस बढ़ जाता है। तो इससे आप कैसे बच सकते हैं? अगर मान लीजिए कि आपके बच्चे को सर्दी ज़ुकाम हो ही गया है, तो ये दवाई फिर भी काम कर देगा। आप ये दवाई देना शुरू कर दीजिएगा, एटलीस्ट कंटिन्यूसली 3 to 4 डेज़ आपको फ़र्क दिख ही जाएगा कैसा ये काम करता है बच्चों में, बच्चों के हेल्थ से लेके। तो ये बहुत ही असरदार काम करते हैं। और मैं आपको देखिए इसके अलावा, ये देखिए ये दवाई के जैसे काम करने के अलावा भी इसका अनेक बेनिफिट्स है या यूजेस भी कर सकते हैं। लाइक हम जैसे ये चटनी वो चटनी बनाते हैं वैसे भी यूज़ कर सकते हैं। लाइक चटनी भी बना सकते हैं, इससे पराठे भी बनते हैं और इसको चाय फॉर्म में भी बना के पी सकते हैं। बहुत ही असरदार है। ये एक एंटीऑक्सीडेंट मेडिसिन माना जाता है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा भरपूर है, तो बहुत ही अच्छा असरदार काम करेगा हेल्थ के हिसाब से। तो ये हुई कुछ बेनिफिट्स अजवाइन के पत्ता और तुलसी के पत्ता। तुलसी का पत्ता तो बहुत ही कॉमन है और आपको मालूम है ही, ये बहुत ही अच्छा, इसमें भी विटामिन के मात्रा में भरपूर रहता है और ये एंटीऑक्सीडेंट के काम भी करता है जैसे अजवाइन के पत्ता। आप अगर आपको आइडिया नहीं है कि अजवाइन पत्ता क्या है, अजवाइन तो सुने ही होंगे, सीड्स के जैसे दिखता है या सीड्स के जैसे आपको स्पाइसेस में मिल ही जाता है, लेकिन अजवाइन का पत्ता क्या है या इससे ये पौधा कैसे दिखता है, मैं आपको इधर उसका पिक्चर दिखाई देती हूँ। आपको अगर आइडिया नहीं था तो देख लीजिएगा, और अगर आपके घर में नहीं है, आपके गार्डन में नहीं है, तो ज़रूर इसे देख के ला के रख लीजिएगा। बहुत ही काम का चीज़ है, कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है, खासकर इन मौसम के सीज़न में, ठंड के सीज़न में कभी भी काम आ सकता है। अगर आपके घर में बच्चे हैं और बच्चे को तो खेलते कूदते एक दूसरे को खेलते कूदते या दूसरे बच्चों से खेलते कूदते अगर दूसरों बच्चों को सर्दी जुकाम है, तो ऑटोमेटिकली आपके बच्चों को इन्फेक्शन पकड़ लेगा और सर्दी खांसी जुकाम तो स्टार्ट हो ही जाएगा। तो कभी भी काम आ सकता है। ये पौधे को आप घर में रख लीजिएगा हमेशा। मैं भी यही करती हूँ, क्योंकि उसके बाद से जब भी मैंने बच्चे को ये देना शुरू किया है और मैंने उतना फ़र्क दिखा है। मेरे बेटी को बहुत ही बलगम का प्रॉब्लम हुआ करता था। मेरे को जब भी डाउट लगता था कि कुछ मतलब सर्दी खांसी पकड़ने का चांसेस दिख रहा है, तो मैं इमीडिएटली फर्स्ट 3 डेज़ और उनको दे देती हूँ। लाइक एवरी डे अर्ली इन द मॉर्निंग, रोज़ सुबह खाली पेट में आपको ये जूस पिलाना पड़ेगा आपके बच्चों को। और घबराएगा नहीं बच्चे, अगर खाली पेट में पी रहे हैं, ये कुछ कड़वा कड़वा सा ज़रा सा लगेगा ही, उससे बच्चे ज़रा सा उल्टी कर ही लेंगे। घबराएगा नहीं, ये कॉमन का चीज़ है। अगर ज़रा सा भी बच्चे का पेट में चला जाए तो भी वो काम कर ही देगा, उसका काम जो है वो कर ही लेगा। ठीक है, तो ये बच्चों का डाइजेशन प्रॉब्लम्स भी क्लियर करता है, कॉलिक का प्रॉब्लम्स क्लियर कर देता है। जो भी बच्चों को डाइजेशन प्रॉब्लम्स हो रहा हो या गैस्ट्रिक से बहुत चिड़चिड़ हो जा रहे बच्चे, या बच्चों को अगर आस्थमा है वो भी क्योर करने में बहुत मदद करता है ये अजवाइन का पत्ता। तो ये भी बहुत ही अच्छा बेनिफिट है। तो और बच्चों में अगर कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम हो रहा है, ये उस टाइम में भी दे सकते हैं। ये वो कॉन्स्टिपेशन या कब्ज जैसी कुछ गड़बड़ हो रहा है पेट में बच्चों को, वो भी कम कर ही देता है अगर आप ये अजवाइन का पत्ते का जूस पिलाएंगे तो ये थी कुछ बेनिफिट्स अजवाइन के पत्ते के बारे में। अब हम बात करेंगे इसे कैसे आपको तैयार करना है, कि इसका प्रोसेस क्या है। तो
मैं एक सिंपल तरीके से आपको बोल देती हूँ, आप यही फॉलो कर लीजिएगा और आपके बच्चे को रोज़ सुबह में खाली पेट 3 दिन या 4 दिन पिला दीजिएगा। ये ना कि कोल्ड और कफ को कम करेगा और उसके डाइजेशन जो भी कॉलिक का प्रॉब्लम्स है उससे भी रिलीफ करने में मदद करेगा। तो आप नॉर्मल डेज में भी पिला सकते हैं, एज एन अल्टरनेटिव डेज भी पिला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो पहले आपको क्या करना है, प्रोसीजर क्या है इसे बनाने के लिए, ये जूस को रेडी करने के लिए आपको 3 से 4 अजवाइन के पत्ता लेना है और 3 से 4 तुलसी का पत्ता लेना है और उसमें चिटकी जितना काली मिर्च का पाउडर डालना है। साइड में रख लीजिएगा। चिटकी भर काली मिर्च का पाउडर और चिटकी उतना हल्दी पाउडर और चिटकी जितना ड्राई जिंजर पाउडर रख लीजिएगा। और ये क्लोव्स है, लवंग बोलते शायद उसे, लवंग भी एक ही लवंग लेके तो ये सभी चीज़ें आप एक प्लेट में रख लीजिएगा। और अब इन 2 पत्तों को आप एक प्लेन वाटर उबाल लीजिएगा और उसमें डाल दीजिएगा। एक उबाल आने के बाद ये पत्तों को डाल के बंद कर दीजिएगा। उस वेपर से क्या होगा, वह पत्ते का रंग डार्क ग्रीन से बदल जाएगा। तब आपको वो पत्ते को स्ट्रेन करके लेना है, एक कटोरी में रख लीजिएगा। अच्छे से आपके हाथों से मैश कर लीजिएगा। मैश करते करते उसका जूस जो है एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। तो उस जूस को आप स्ट्रेन करके एक कंटेनर में ले लीजिएगा और इन सारे मिक्सचर्स को यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च का पाउडर, हल्दी, ड्राई जिंजर पाउडर, एक क्लव था, इसे भी मिक्स कर दीजिएगा। अब कड़वापन तो रहता है, उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, ज़रा सा गुड़ मिला सकते हैं एज एन अल्टरनेटिव ऑप्शन, क्योंकि बच्चे पीते नहीं हैं, पिए तो भी उनको एडजस्ट नहीं होता, तो गले में ज़रा सा दर्द सा खिंच सा हो सकता है। तो आप ज़रा सा गुड़ उसमें मिक्स कर सकते हैं। अभी मिक्स करके और एक बार फिर से स्ट्रेन कर लीजिएगा। स्ट्रेन करके खाली पेट में बच्चों को पिला दीजिएगा। तो ये आपको रोज़ कंटिन्यूसली 2 to 3 डेज करना ही होगा। उसके बाद देखिए आपको खुद अपना मालूम हो जाएगा, आपको फ़र्क इसमें दिख जाएगा। तो आप बच्चों को आराम से पिला सकते हैं, बच्चे भी आराम से पी लेंगे। अगर पहले बार पिला रहे हैं, कुछ उल्टी कर रहे हैं बच्चे, तो घबराइए मत, वो कॉमन ही है। तो उसके पेट में जो भी अमाउंट जाएगा उतना ही काफ़ी है, वो अजवाइन का पत्ता उनका काम उनका कर ही लेगा। तो यही था मेरा रेसिपी अजवाइन पत्ते के बारे में। इस ठंड के मौसम में बच्चों को आप अच्छे से ख्याल रख सकते हैं इस एक ही घरेलू नुस्खा फॉलो करके। इससे ना ही आपके बच्चे को सर्दी होगा, ज़ुकाम होगा या बच्चे बीमार भी नहीं पड़ेंगे और उनका जो भी प्रॉब्लम्स, हेल्थ डाइजेशन रिलेटेड प्रॉब्लम्स है वो भी क्लियर हो जाएगा। अगर आपके बच्चा आस्थमा से रिलेटेड कुछ बीमारी से लड़ रहा है तो वो भी, उसे भी क्योर करने में बहुत हेल्प करेगा ये अजवाइन का पत्ता। तो होप आप इस अजवाइन पत्ते का होम रेमेडी आप ज़रूर ट्राई करेंगे और ट्राई करके मेरे को ज़रूर कमेंट सेशन में आपका एक्सपीरियंस ज़रूर मेरे को शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको इससे भी ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन पता है अजवाइन के पत्ते के बारे में, ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, हमको भी यूज़ हो जाएगा और दूसरे मॉम्स और पेरेंट्स को भी यूज़ हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। होप आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा हुआ होगा। अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। हाँ, और एक इम्पॉर्टेंट बात है, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बिना लाइक करे प्लीज़ मत जाइएगा, क्योंकि आप वीडियो तो देखते ही हैं लेकिन लाइक नहीं करेंगे। देखिए, लाइक करने के लिए कुछ भी नहीं जाता है, इसे कॉस्ट भी नहीं है। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। टेक केयर, थैंक यू।